क्या हो अगर हम एक गैस सिलेंडर पर जेसीबी चढ़ा दें और उसे ट्रेन की पटरी पर रख दें। इसके पहले भी आपने गैस सिलेंडर पर किए गए बहुत से एक्सपेरिमेंट देखे होंगे, लेकिन ये एक्सपेरिमेंट सबसे अलग है। किसी ने अपनी बाइक के टायर को निकाल कर गैस सिलेंडर को लगाकर चलाया, तो किसी ने गैस सिलेंडर के नीचे अनार को रख कर जलाया, तो किसी ने गैस सिलेंडर को काट कर उसके अंदर एक बड़े वीआईपी को रख कर जलाया, तो उससे गैस सिलेंडर की हालत कुछ ऐसी हो गई। तो किसी ने गैस सिलेंडर को चाय से अपनी कार पर गिराकर एक्सपेरिमेंट किया, तो किसी ने गैस सिलेंडर पर रोड रोलर चढ़ा दिया, लेकिन उससे भी गैस सिलेंडर पर कुछ नहीं हुआ। तो किसी ने गैस सिलेंडर को स्काई शॉट पर रख कर स्काई शॉट में आग लगा दी, लेकिन उससे भी कुछ नहीं हुआ। तो इन भाई साहब ने तो कुछ अलग ही कर दिखाया। इन्होंने एक गैस सिलेंडर पर एक जेसीबी चढ़ा दी और जेसीबी ने गैस सिलेंडर को पूरा चपटा कर दिया।